मेरे पास एक ही रेसिपी है जो मैं रोज इस्तेमाल करता हूँ। आधा किलो कीमा, 6 अंडे की देसी घी में बनी हुई भुजिया। बट पॉइंट इज कि आपने प्रोटीन का इस्तेमाल करना है। वो आप किसी हालत में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सादा चिकन खा लें, मीट खा लें, मतलब बीफ खा लें, मटन, फिश, उसको आप उसके कबाब बना लें, उसका टिक्का बना लें, उसको वैसे ग्रिल करके खा लें। मीट खाना मकसद है, रोटी चावल अवॉइड करें। दैट्स द आइडिया। आई मीन मेरे पास कोई खास एज सच रेसिपीज नहीं है। आप अपनी मर्जी से अपने मसालों के हिसाब से रेसिपी बना सकते हैं जो आपको अच्छा लगता है। बिकॉज मेरे कहने से कोई स्पेसिफिक चीज जो मुझे पसंद है शायद आपको पसंद ना हो। बट मीट का इस्तेमाल करें, शुगर कार्ब्स इनको अवॉइड करें, रोटी चावल, टोस्ट, पराठे, नान, इनको अवॉइड करें। फ्रूट्स को अवॉइड करें। अगर फ्रूट खाना भी है तो एज अ डिजर्ट खाएं, और वो भी अपने प्रोटीन मील के आखिर में। फ्रूट कभी भी खाली पेट ना खाएं। तो ये रेसिपी है, आप इसको अपने हिसाब से ट्वीक कर लें।